6 हफ्तों के इलेक्टोरल प्रोसेस, 7 फेजेस की वोटिंग और तमाम प्रचारों के बाद फाइनली 4 जून के दिन लोकसभा चुनाव 2024 के रिजल्ट सामने आए। और इस लोकसभा चुनाव में कई सारे ऐसे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज भी थे जो चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतरे थे। इनमें कंगना रनौत, हेमा मालिनी, शत्रुघ्न सिन्हा और अरुण गोविल जैसे फेमस स्टार्स शामिल थे। तो फिल्म इंडस्ट्री के ये जाने माने सितारे क्या लोकसभा चुनाव में भी अपने सितारे चमका पाए या नहीं, यानी किसकी हुई जीत और किसे करना पड़ा हार का सामना, जानते हैं इस वीडियो में। हेलो एवरीवन, मैं हूं नवमी और आप देख रहे हैं अनकट। तो आइए सबसे पहले जानते हैं उन सीटों के बारे में जहां से फिल्म स्टार्स चुनाव लड़ने के लिए खड़े हुए थे। बॉलीवुड की जानी मानी एक्ट्रेस कंगना रनौत इन लोकसभा इलेक्शंस में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हिमाचल प्रदेश के मंडी से कैंडिडेट थी। वहीं सीरियल रामायण में भगवान राम का किरदार निभाने वाले अरुण गोविल भी बीजेपी की तरफ से ही मेरठ उत्तर प्रदेश से उम्मीदवार थे। इनके अलावा बॉलीवुड एक्ट्रेस हेमा मालिनी बीजेपी की तरफ से मथुरा उत्तर प्रदेश से, मनोज तिवारी बीजेपी की तरफ से नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से, रवि किशन बीजेपी की ही तरफ से गोरखपुर यूपी से, शत्रुघ्न सिन्हा टीएमसी की तरफ से आसनसोल वेस्ट बंगाल से, दिनेश लाल यादव बीजेपी की तरफ से आजमगढ़ यूपी से, पवन सिंह बीजेपी की तरफ से बिहार के काराकाट से और मलयालम फिल्म स्टार सुरेश गोपी बीजेपी की तरफ से केरल के त्रिशूर से इन लोकसभा इलेक्शंस में खड़े हुए थे। तो इन सब स्टार्स में से किसकी हुई जीत और किसकी हुई हार? जो जीता वो कितने वोटों से जीता और जो हारा उसे कितने कम वोट मिले, आइए जानते हैं। कंगना रनौत इस बार पहली बार पॉलिटिक्स में अपनी किस्मत आजमाने के लिए इलेक्शंस में खड़ी हुई थी। उन्हें बीजेपी की तरफ से मंडी हिमाचल प्रदेश की सीट से उम्मीदवार बनाया गया था और इस सीट पर कंगना रनौत का मुकाबला था कांग्रेस के विक्रमादित्य सिंह से। और कंगना ये इलेक्शन 74,755 वोटों से जीत गई और इसी के साथ उनकी पॉलिटिक्स में हुई एक जोरदार शुरुआत। कंगना के अलावा टीवी एक्टर अरुण गोविल भी इस लोकसभा चुनाव में पहली बार चुनाव लड़ रहे थे। अरुण गोविल की सीट थी मेरठ से और उनका मुकाबला था समाजवादी पार्टी की कैंडिडेट सुनीता वर्मा से। अरुण गोविल ये चुनाव सुनीता वर्मा से 10,585 ज्यादा वोटों से जीते। उन्हें कुल 5,46,469 वोट्स मिले। अगर बात करें हेमा मालिनी की, तो यूपी के मथुरा से एज अ बीजेपी कैंडिडेट हेमा मालिनी 2,93,407 वोटों के अंतर से जीती है। उनका मुकाबला कांग्रेस पार्टी के मुकेश धनगर से था, जिन्हें सिर्फ 2,16,657 वोट मिले और जबकि हेमा मालिनी को 5,10,064 वोट्स मिले। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की गोरखपुर सीट पर बीजेपी की तरफ से भोजपुरी एक्टर रवि किशन को भी जीत हासिल हुई और उनके अगेंस्ट थी समाजवादी पार्टी की कैंडिडेट काजल निषाद। रवि किशन को टोटल 5,85,834 वोट्स मिले और वो काजल से 1,03,526 ज्यादा वोटों से जीते हैं। इसके बाद जो अगले स्टार है वो है मनोज तिवारी। इस चुनाव में मनोज तिवारी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से बीजेपी के उम्मीदवार थे और उनका मुकाबला था कांग्रेस के कन्हैया कुमार से और इस सीट पर मनोज तिवारी ने कन्हैया कुमार को 1,38,778 वोटों के अंतर से हरा दिया। इसके अलावा थे फेमस बॉलीवुड एक्टर शत्रुघ्न सिन्हा। इस चुनाव में वेस्ट बंगाल के आसनसोल सीट से टीएमसी की तरफ से इलेक्शंस में खड़े हुए थे शत्रुघ्न सिन्हा और इनका मुकाबला बीजेपी के उम्मीदवार एसएस आलूवालिया से था, जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा ने एसएस आलूवालिया को 59,564 वोटों से हरा दिया। शत्रुघ्न सिन्हा को कुल 6,05,645 वोट्स मिले हैं और जबकि बीजेपी नेता एसएस आलूवालिया को 5,46,081 वोट्स ही मिले। मलयालम स्टार सुरेश गोपी भी इस चुनाव में बीजेपी की तरफ से केरल के त्रिशूर से चुनाव लड़ रहे थे और इस सीट पर उन्हें टोटल 4,12,338 वोट्स मिले, जबकि उनके खिलाफ कम्युनिस्ट पार्टी के नेता वीएस सुनील कुमार को सिर्फ 3,37,650 वोट्स ही मिले। यानी सुरेश गोपी ने 74,686 वोटों के अंतर से ये चुनाव जीता है।
तो ये थे वो फिल्म स्टार जिनको इस लोकसभा चुनाव में कामयाबी हासिल हुई, लेकिन इनके अलावा कुछ ऐसे भी स्टार्स थे जिनको इस चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। काराकाट बिहार से चुनाव लड़ रहे पवन सिंह को इस चुनाव में 99,256 वोटों से हार का सामना करना पड़ा। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ से बीजेपी के कैंडिडेट दिनेश लाल यादव भी 1,61,035 वोटों से ये चुनाव हार गए। यहां उनका मुकाबला समाजवादी पार्टी के धर्मेंद्र यादव से था। तो ये थे वो फिल्मी सितारे जो इस बार की लोकसभा चुनाव में उतरे थे मैदान में। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसी ही अपडेटेड वीडियोस के लिए देखते रहें अनकट।